अरे यार, जानते हो ना गोह कितने मस्त होते हैं। इन्हें तो असली जमीनी ड्रैगन कहते हैं। गोह यानी मॉनिटर लिजर्ड बड़ी छिपकलियों जैसे होते हैं, लेकिन सुपर कूल हैं। 2 मीटर तक लंबे और तेज जैसे बिजली। गोह की जीभ 2 हिस्सों में होती है, बिल्कुल सांपों जैसी। इससे वो शिकार को सूंघकर ढूंढ लेते हैं। ये तो पक्के मांसाहारी हैं। छोटे जानवर, कीड़े मकोड़े, अंडे सब खा जाते हैं। नुकीले दांत और मजबूत पंजे, शिकार करने में कोई बात नहीं। गोह की खाल भी मोटी और खुरदरी होती है, दुश्मनों से बचाती है इन्हें। और पानी में तो ये मछली जैसे तैरते हैं, फुल मजे करते हैं। तो अगली बार गोह दिखे तो याद रखना, असली ड्रैगन देख रहे हो तुम। गोह को करीब से देखने का मन है? नीचे कमेंट में जरूर बताना।